तो आप लोग जैसा कि देख सकते हैं कि आज बारिश चालू हो गया है। आज का पहला बारिश है ये मुंबई का। काफ़ी तेज़ बारिश हो रहा है। मैं आपको दिखा दूँगा। थोड़ा साफ कर लेता हूँ कांच को, अपने ही हाथ से साफ कर लेता हूँ। बहुत तगड़ा बारिश हो रहा है और काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि पहली बार बारिश हो रहा है, मतलब इस साल में मज़ा ही कुछ और है इस बारिश का। ये हमारा लगा है जहाज़, ये भी बेचारा ऑपरेशन बंद कर दिया गया है। बारिश तेज़ है, हवा भी तेज़ है, इसकी वजह से मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और ऐसे ही रोचक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब यूट्यूब पे करें, फॉलो फेसबुक पेज पर करें। मैं फ़िलहाल सिंगापुर USA, मैंने सोचा एक वीडियो बना लो। बारिश हो रही, पहली बारिश हो रही है इस साल की 2023 की, तो अच्छा रहेगा, पर बारिश कुछ ज़्यादा ही हो रही है। अभी भी